Hello students, how are you? So finally we are into the doubt discussion and some thought provoking concepts as well as questions from the topic relations of class 12th. So before taking up your doubts, let me again repeat the definition of equivalence and relation for you. Since we know that a relation R on a set A, that is a subset of Cartesian product of A with itself only, is said to be an equivalence relation if it satisfies these three conditions. First, it's reflexive, that is every element of the set is related to itself. Second, it's symmetric, that is if there is any ordered pair in the relation, its reverse is also present in that relation. And third, it is transitive, that is if X is related to Y and Y is related to Z, then X is related to Z, that is first is related to second, second is related to third, should imply first is related to third. Now, if this condition is there only, then this is to be there. Ab isme ek aur badi interesting si cheez saath mein rehti hai. We did not discuss it in the beginning of the chapter, kyunki aap confused ho jaoge nahi to. Iski condition, iska matlab hota hai if aur iska matlab hota hai then. Wo kehta hai na, agar tu hai to ye hai. Ab agar yahi nahi banta hai, if in any relation, please all of you to note it, you get only X related to Y, but Y is not related to anything else. There's only one condition that X is related to Y. You don't get the second part of the condition. This is transitive by default. Please understand and don't confuse yourself. Take care. इसकी बेस्ट एग्जांपल फर्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ पार्ट उसका डी कहता है एक्स रिलेटेड टू वाई इफ एंड ओनली इफ एक्स इज वाइफ ऑफ वाई. नाउ इफ एक्स इज वाइफ ऑफ वाई, ऑब्वियसली वाई कैन नॉट बी वाइफ ऑफ एनीवन एल्स. घर में देखो, ठीक है, जो हमारे परम पूज्य माता जी हैं वो धर्म पत्नी हमारे पिताश्री की. अब हमारे पिताश्री आगे किसी की धर्मपत्नी नहीं है, ठीक है ना, इसको तो आप विजुलाइज भी कर सकते हो घर में अच्छी तरह से. सो इसमें तो ये कंडीशन बनती ही नहीं है ना. एक्स रिलेटेड टू वाई तो है, लेकिन वाई रिलेटेड टू जेड बना नहीं. जब ये कंडीशन ही नहीं बनेगी तो आप उसको वैलिड या कंट्राडिक्ट कहाँ से कर पाओगे. सो दैट इज व्हाट आई मीन टू टेल यू. अगर आपके पास यही कंडीशन बनती है, सेकेंड कंडीशन इसकी नहीं बनेगी, दिस रिलेशन विल ऑलवेज बी ट्रांजिटिव. प्लीज नोट दैट, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप. ठीक है जी, हालांकि किसी का डाउट नहीं था, बट स्टिल आई एम टेकिंग अ डाउट. और इसको फर्दर वैलिडेट करने के लिए मैं एक और बड़ा इंटरेस्टिंग एग्जांपल दूंगा आपको. हमारे पास हमने पढ़ा था, जब चैप्टर इंट्रोड्यूस किया गया था, देयर इज अ टर्म नोन एज आइडेंटिटी रिलेशन. और आइडेंटिटी रिलेशन क्या होता था, इफ देयर इज अ सेट ए, लेट वी से सेट ए इज 1 2 3, and the relation is when every element is related to itself only, that is 1 1 2 2 3 3. Is it clear to everyone? Now identity relation is always an equivalence relation. Please remember, this could be an MCQ question for us. So identity relation is always an equivalence. Why it is? It is identity, hence quite obvious. It is a reflexive, every element is related to itself. Symmetric, obviously 1 1 is there. Iska reverse is 1 1. In a set we write an element only once, so it is there. 2 2 is there, 3 3 is there. Ab transitive ki to condition hi nahi ban rahi. X related to Y hai, 1 aage kisi se juda hi nahi. ठीक है, यहाँ पे 2 रिलेटेड टू 2 है, 2 किसी और के साथ जुड़ा नहीं. 3 रिलेटेड टू 3 है, 3 किसी और के साथ जुड़ा नहीं. सो बाई डिफॉल्ट दिस इज ट्रांसिटिव. प्लीज अंडरस्टैंड. सो आज का पहला कॉन्सेप्ट जो हमने सीखा कि ट्रांसिटिव प्रूफ करने के हमारे पास एक्चुअल में ट्रांसिटिव की दो डेफिनेशंस हो गई उसके हिसाब से. एक, जब एक्स रिलेटेड टू वाई फर्स्ट रिलेटेड टू सेकेंड हो और उसका सेकेंड रिलेटेड टू थर्ड हो, ठीक है, और दूसरा जब फर्स्ट रिलेटेड टू सेकेंड हो लेकिन सेकेंड आगे थर्ड से नहीं जुड़ रहा हो, तो वो भी ट्रांसिटिव होता है. ठीक है जी. सो ये बहुत एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था दैट आई वॉन्टेड टू शेयर विद यू. उसके बाद कुछ डाउट्स हैं हमारे पास, लाइक क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 5 और क्वेश्चन नंबर 8. स्टूडेंट्स वांट्स टू डू इट, सो आई थिंक आई मस्ट रब इट ऑफ. क्वेश्चन नंबर 2,
May this R is a relation on set of reals. I think it is second question. Remember the question. The question is R is a relation on set of reals defined as A related to B if and only if A is less than equal to B square. ठीक है, कल भी हमने इसमें बात की थी और इस क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था. इसमें सबसे हमारे लिए इंटरेस्टिंग जो संजीवनी का काम करता है, ठीक है ना, पेनिशिया इस कॉन्सेप्ट की है, वो है हमारे पास ओपन इंटरवल 0 to 1. यहाँ से अगर हम वैल्यूज लेंगे सो वी विल बी एबल टू मीट आवर रिक्वायर्ड ऑब्जेक्टिव्स. अब अगर मैं इसकी रिफ्लेक्सिबिलिटी की बात करता हूँ, ठीक है, सो लाइक 1/2 and 1/2 बिलोंग्स टू आर. Why? Please check. 1/2 less than equal to 1/2 का स्क्वायर है, नहीं है ना? तो इसका मतलब 1/2 is not, this is not possible. ठीक है, so this does not belong to R and hence we'll write as. हमने कोई भी एलिमेंट ले लेना था बीच में से, क्योंकि हमें रिफ्लेक्सिव के लिए अप्रूव करना, हर एक एलिमेंट खुद से जुड़ा होना चाहिए. मैं नॉट के बजाय मैं उसको लेके चला यार, मुझे लगा आपस में जुड़ता होगा, लेकिन मुझे लगा जब मैं आगे पहुंचा तो वो पॉसिबल नहीं था, वो गलत हो गया. क्योंकि दिस इज 1/2 अठन्नी है ना, हाफ, एंड दिस इज 1/4 चवन्नी, 1/4. सो अठन्नी इज ऑलवेज मोर देन चवन्नी, ठीक है ना, हाफ इज ऑलवेज मोर देन द क्वार्टर. सो दिस इज, दैट्स वाई 1/2 इज नॉट रिलेटेड टू 1/2. सो यू कैन हैव सो मेनी वेरियस एग्जाम्पल्स लाइक 1/10, 1/5, वॉट एवर यू वॉन्ट टू टेक. ठीक है सर, तो ये हो गया नॉट रिफ्लेक्सिव. उसके बाद आगे बात सिमेट्री की, ठीक है ना. अब सिमेट्री प्रूव करना चाहते हैं आप अगर इस क्वेश्चन में, सो आप रैंडमली कोई दो वैल्यू उठा लो जहाँ पे आपको लगता है कि, अब सिमेट्री में तो आपको पहले लेना पड़ेगा जो रिलेटेड एलिमेंट हो. लाइक इफ आई टेक 1/1000 and 1/10 बिलोंग्स टू आर, पहले चेक करो है या नहीं है. इसका मतलब क्या है, दैट 1/1000 फर्स्ट इज लेस देन इक्वल टू स्केयर ऑफ द सेकेंड. ठीक है, दैट इज यही आएगा ना, वन फर्स्ट इज लेस देन ए इज लेस देन इक्वल टू बी स्केयर. ऑब्वियसली 1/1000 इज लेस देन 1/100 ट्रू है. नाउ यू गो द अदर वे अराउंड, बट इफ यू टेक द अदर वे अराउंड इट मस्ट इम्प्लाई दैट 1/10 less than equal to 1/1000 whole square, which is not possible. नहीं है ना, तो इसीलिए मैं क्या लिखूंगा, मैं इसको भी नहीं लिखूंगा, अब मैं इसको ऐसे लिखूंगा. ठीक है ना, तो इसका मतलब अब मैं उसके बाद उठा इसका लिखूंगा, इट मीन्स दैट 1/10 इज नॉट रिलेटेड टू, और 1/10 कॉमा 1/1000 लिख लो आप, ठीक है, इज नॉट एन एलिमेंट ऑफ दिस रिलेशन आर. ठीक है, अब शुरू नेगेटिव से ना करिए, शुरू आप पॉजिटिवली करिए, आंसर अपने आप नेगेटिव हो जाएगा अगर होना होगा. एंड यू कैन हैव मेनी मोर एग्जांपल फ्रॉम हियर. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द थर्ड केस हियर, दैट इज ट्रांजिटिविटी, राइट, ट्रांजिटिव. थोड़ा सा ख्याल रखना पड़ेगा आपको, बस आई हैव टू टेक एक्स रिलेटेड टू वाई, प्लीज चेक 10 less than equal to 4 स्क्वायर, सही है ना, है. अब मैं आई टेक अनदर एलिमेंट 4 related to 3, दैट इज 4 less than equal to 3 का स्क्वायर, ये भी है, कैसे कर लो, सही है. मुझे क्या प्रूव करना है, अब 4 इज कॉमन है, सो आई हैव टू शो 10, 3. तो आपको मैंने बताया मैं डज नॉट बिलोंग लेके नहीं चलूंगा, मैं बिलोंग लेके चलूंगा जब वो अपने आप डज नॉट नहीं करेगा तो मैं नॉट लगा दूंगा बाद में. बिलोंग्स टू आर का मतलब क्या हो जाएगा, 10 less than equal to 3 का स्क्वायर. इज इट पॉसिबल, इज इट ट्रू, दिस इज नॉट पॉसिबल, राइट. तो अब मैं क्या करूंगा, उसको काट दूंगा जो मेरे काम की चीज थी, और अब मैं इसको लिख दूंगा, बट अब यहां लिख दूंगा विच इंप्लाइज 10, 3 डज नॉट बिलोंग टू आर. सो दिस इज अनदर वे ऑफ डूइंग एक्चुअली, रादर देन थिंकिंग नेगेटिव स्टार्ट विद द पॉजिटिव परसेप्शन. जब आपका रिक्वायर्ड डिजायर्ड रिजल्ट नहीं मिला तो उस चीज को खत्म कर दो और उसको लास्ट में लिख
belong ki jagah does not belong likh do, that will make it easier. Similarly you can have various options for this. ठीक है, इसी का दूसरा वाला जो क्वेश्चन रहा सेम, जो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 है हमारे पास, दैट इज ए लेस देन इक्वल टू बी क्यूब. अगेन सेम रिलेशन है, आर इज द सेट ऑफ रिलेशंस, आर इज अ रिलेशन ऑन सेट ऑफ रियल्स डिफाइंड एज फर्स्ट रिलेटेड टू सेकंड, फर्स्ट लेस देन इक्वल टू क्यूब ऑफ सेकंड. सो इफ आई हैव टू प्रूव इट एज अ रिफ्लेक्सिव तो क्या आएगा मेरे पास, मैं 1/10 कॉमा 1/10 की बात करूं अगर, इसका मतलब ये हो जाएगा 1/10 लेस देन इक्वल टू 1/10 का होल क्यूब, दैट इज 1/10 इज लेस देन इक्वल टू 1/1000. क्या ऐसा होता है? नहीं पॉसिबल है ना, नॉट पॉसिबल. तो हम लिख देंगे, नॉट पॉसिबल आ गया तो हम लिख देंगे फॉर, कि अगर ये बिलोंग करेगा तो ऐसा होगा, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है. इसका मतलब 1/10 कॉमा 1/10 डज नॉट बिलोंग टू आर, समझ रहे हो? पॉजिटिव मोड पे चलना है आपने, नेगेटिव अपने आप आ जाते हैं. सॉरी, नेगेटिव को आपको लाने की जरूरत नहीं रहती बेटे. उसके बाद आ गया रिफ्लेक्सिव की बात, हमारे पास आ गया सिमेट्रिक. ठीक है, अब सिमेट्रिक के लिए भी आपको कुछ ऐसे धासु सा सोचना पड़ेगा. जैसे आप ले लेते हो 1/10 कॉमा 1/2 बिलोंग्स टू आर, पहले चेक भी करना, करता भी है नहीं करता है. फर्स्ट लेस देन इक्वल टू क्यूब ऑफ सेकेंड, सेकेंड का क्यूब 1/2 का क्यूब कितना होगा 1/8, सही है ना? एब्सोल्युटली फाइन. एंड देन यू नीड टू गो द अदर वे. सो अब 1/2 कॉमा 1/10 बिलोंग्स टू आर चेक करना पड़ेगा आपको. तो इसका मतलब क्या होना चाहिए, 1/2 लेस देन इक्वल टू 1/1000. यस इट पॉसिबल, चेक करके देखो. फर्स्ट लेस देन इक्वल टू दिस, नहीं दिस इज 0.5 एंड दिस इज 0.001, तो ऑब्वियसली दिस इज नॉट पॉसिबल. ठीक है ना, तो व्हाट विल यू डू हियर अगेन? सो यू विल राइट हियर बट दिस इज नॉट पॉसिबल. It means that 1/2 comma 1/10 does not belong to R. ठीक है सर, हो गए symmetric. ठीक है ना, अब इसके बाद इसको transitive proof करने के लिए भी हम कुछ ऐसा ही सोचेंगे. ठीक है, बट ये चीज याद रखना कि जो आपने पहले एंट्री, जो conditional situations है हमारे पास, उसे पहली एंट्रीज मैच करनी चाहिए. जैसे transitive है तो पहली कंडीशन सेटिस्फाई करनी चाहिए. सॉरी, तो ट्रांसलेटिव में जैसे मैं लेता हूँ 4,2 बिलोंग्स टू आर, देखो सही बनता है या ना? 4 इज लेस देन 2 क्यूब, 4 इज लेस देन इक्वल टू 8, एब्सोल्युटली फाइन. ठीक है ना, अब 2 के साथ लेना किसी को, कोई फ्रैक्शनल वैल्यू ले लो, 1, 0 और 1 क्यूब, 1 से तो बड़ा ही लेना पड़ेगा क्योंकि 1 के आसपास जाओगे तो नीचे रह जाओगे. ठीक है, सो जैसे आप 3/2 ले लो, बिलोंग्स टू आर करोगे, पक्का करेगा ये. फर्स्ट लेस देन इक्वल टू 3/2 का होल क्यूब, विच इम्प्लाइज 2 इज लेस देन इक्वल टू 27/8, सही है. ठीक है ना, नाउ आपको क्या शो करना है, 2 और 2 जाना चाहिए. सो नाउ फॉर 4,3/2 बिलोंग्स टू आर, सो वी मस्ट हैव अनदर वे ऑफ राइटिंग. ठीक है, हमारे पास क्या होना चाहिए, 4 लेस देन इक्वल टू 3/2 का होल स्क्वायर, सॉरी क्यूब, आई एम सो सॉरी. 3 का क्यूब कितना होता है साहब, 27. 2 का क्यूब कितना होता है, 8. सो दिस इज 27/8, डिवाइड करने मत लग जाना. ये कितना था, 4, तो किसको 8 से डिवाइड करो, 4 आता है 32 को, तो लेफ्ट हैंड साइड इज मोर देन, सो दिस इज नॉट पॉसिबल. अगेन दिस इज रॉन्ग, not possible. It means that 4,3/2 does not belong to R. Hence, this is not transitive. Right. So, we have done these interesting questions. Then there is question number 8. Some of you want to know about it. कि उसके last में जो लिखा है elements एक दूसरे के साथ related है उसका क्या मतलब है. It's another interesting question. I'll discuss it with you. So, question कहता है ये,
question number 8. The question says, there is a set given to us, A, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, sir. And a relation R is defined on this ordered pair AB such that mod of A minus B is what? Even. That is a multiple of 2. I can write it directly. Okay, na? So then what is things show that this is an equivalence relation that everybody can prove. You have done it yesterday. Aap logon ka doubt kya hai? Ke is question mein show that the elements 1, 3, 5, right, they are related to each other and 2 and 4 are related to each other. 1, 3, 5 is not related to 2 and 4. Fine. Simple sa funda. Isko ज़्यादा एक्सप्लेनेशन के बजाय अगर मैं वेन डायग्राम से दिखा दूँ आपको ये चीज़ सिर्फ ये वेरीफाई करने के लिए तो बहुत इंटरेस्टिंग हो जाएगा. 1, 2, 3, 4, 5. वॉट इज़ द रिलेशन कि वो दो एंट्री आपस में जुड़ेंगी जिनका डिफरेंस इवन होगा. इवन डिफरेंस कब होता है? या तो दो इवन नंबर्स आपस में जुड़ेंगे तो दो इवन नंबर्स का डिफरेंस इज ऑल्सो इवन. सॉरी ऑल्सो इवन इज इवन एंड दो ऑड नंबर का डिफरेंस इज ऑल्सो इवन. हाँ, वन इवन वन और द डिफरेंस इज ऑड. सो इट मीन्स दैट वन विल गो टू वन, टू विल गो टू टू, थ्री विल गो टू थ्री, फोर विल गो टू फोर एंड फाइव विल गो टू फाइव. खुद के साथ तो जुड़ेंगे ही जुड़ेंगे. उसके बाद वन कहाँ कहाँ जाएगा? और वन विल गो टू थ्री ऑल्सो, वन माइनस थ्री इज इवन एंड वन विल गो टू फाइव ऑल्सो. अब आप देखो वन किस किस के साथ जुड़ गया? वन के साथ, थ्री के साथ, फाइव के साथ. सिमिलरली यू टॉक अबाउट थ्री, थ्री विल गो टू वन, थ्री विल गो हैज ऑलरेडी गॉन टू थ्री एंड थ्री विल गो टू फाइव. तो थ्री भी इन्हीं के साथ जुड़ा, राइट? एंड टॉक अबाउट फाइव, फाइव विल गो टू वन, फाइव विल गो टू थ्री और फाइव भी इन्हीं के साथ जुड़ा. ठीक है, तो ये हो गया वन थ्री फाइव, वन थ्री फाइव के साथ ही जुड़े. एंड सिमिलरली टू टू के साथ जुड़ा और टू इवन है तो इवन और कौन है इसके साथ? फोर. सो टू किस किस के साथ जुड़ा? टू के साथ और फोर के साथ. एंड सिमिलरली देयर इज नो फन ऑफ यूजिंग रेड इफ आई एम यूजिंग रेड फॉर एवरीथिंग. ठीक है, एंड सिमिलरली फोर विल बी रिलेटेड टू टू एंड फोर इज रिलेटेड टू टू. सो टू एंड फोर आर रिलेटेड टू देमसेल्व्स, राइट? सो दिस इज हाउ कैन यू जस्टिफाई दिस और यू कैन राइट द स्टेटमेंट ऑल्सो. दिस इज ओनली वन मार्क एक्सप्लेनेशन दैट इज आस्क्ड टू अस. Now I'll take one question of that is solved examples before miscellaneous. That's quite an interesting one. That intersection of two equivalence relations is also an equivalence relation. Right? The question is that the intersection of two equivalence relations is also equivalence relations on set A is also equivalence, right? थोड़ा सा abstract question है इसलिए लोगों को थोड़ा कभी different सा लगता है. That's why I am taking up this question. तो solution, so let me consider R1 and R2 be two equivalence relations. ठीक है बच्चों, on equivalence relations on set A. ठीक है, अब what I need to prove is, first I need to prove that R1 intersection R2 is reflexive. That is, I have to show that AA belongs to R1 intersection R2 for all A belonging to the set A. ये होता ना reflexive का definition. आगे किसको बिलोंग करता था? R को. इस पर R की जगह कौन सा रिलेशन है मेरे पास? R1 इंटरसेक्शन R2. नो इश्यूज, सिंस R1 एंड R2 आर इक्विवेलेंस रिलेशंस, राइट? इफ दे आर इक्विवेलेंस रिलेशंस इट मींस दे आर रिफ्लेक्सिव. ठीक है जी, और अगर ये दोनों रिफ्लेक्सिव हैं तो इसका क्या मतलब हो गया? इसका मतलब हो गया that AA belongs to R1 and AA belongs to R2 for all A belonging to A. Here also for all A belonging to A. क्योंकि अगर वो
इक्विवेलेंट है तो वो रिफ्लेक्सिव होगा ही होगा, और जब वो रिफ्लेक्सिव होगा तो हर एक एलिमेंट उस रिलेशन में अपने साथ जुड़ा हुआ होगा. एंड नाउ इट वी कम टू द बेसिक डेफिनेशन ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ सेट्स, दैट इफ एक्स बिलोंग्स टू ए एंड एक्स बिलोंग्स टू बी, दैट इम्प्लाइज दैट एक्स बिलोंग्स टू ए इंटरसेक्शन बी. तो क्या हो जाएगा हमारे पास, ए ए आर वन में भी है एंड ए ए आर टू में भी है. इसका मतलब क्या हो जाएगा, ए ए बिलोंग्स टू आर वन इंटरसेक्शन आर टू फॉर ऑल ए बिलोंगिंग टू ए. ऐसा लगता है मानो कुछ करना ही नहीं था. सो आर वन इंटरसेक्शन आर टू इज रिफ्लेक्सिव इज प्रूव्ड, राइट. सो नाउ वी हैव टू प्रूव दैट आर वन इंटरसेक्शन आर टू इज सिमेट्रिक. अगेन सेम कॉन्सेप्ट यूज करेंगे हम लोग, ठीक है. गिवन हमें आर वन आर टू था उन्हीं को इस्तेमाल करेंगे हम. तो दिस इज सिमेट्रिक, सो दैट इज टू शो ए बी बिलोंग्स टू आर वन इंटरसेक्शन आर टू एम्प्लाइज बी ए बिलोंग्स टू आर वन इंटरसेक्शन आर टू फॉर ऑल ए बी बिलोंगिंग टू आर वन इंटरसेक्शन आर टू. दैट इज हर एक एलिमेंट, हर एक ऑर्डर्ड पेयर जो उस रिलेशन में है उसका रिवर्स भी उसी रिलेशन में है. ये प्रूव करते हैं हम लोग सिमेट्री के लिए. सेम फंडा. अब मेरे पास जब ए बी बिलोंग्स टू आर वन इंटरसेक्शन आर टू है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, ए बी आर वन को बिलोंग करेगा एंड ए बी किसको बिलोंग करेगा, आर टू को. ये डेफिनेशन थी इंटरसेक्शन की, अभी हमने लिखी है साइड पे, ठीक है. अब अगर ए बी आर वन को बिलोंग करेगा तो इसका मतलब बी ए तो पक्का आर वन को बिलोंग करेगा, एंड यहाँ भी बी ए जो है वो आर टू को बिलोंग करेगा. क्यों बिलोंग करेगा, फॉर ऑल ए बी बिलोंगिंग टू आर टू, यहाँ पे फॉर ऑल ए बी बिलोंगिंग टू आर वन. बता सकते हो आप क्यों, क्योंकि आर वन आर टू क्या है, इक्विवेलेंट्स, हेंस दे आर सिमेट्रिक. सो ये वाला स्टेप सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे पास. जब ये सिमेट्रिक है तो बी ए बिलोंग्स टू आर वन, बी ए बिलोंग्स टू आर टू, अगेन इंटरसेक्शन ऑफ अंडा. समथिंग इज देयर इन फर्स्ट सेट, समथिंग इज देयर इन सेकेंड सेट, ठीक है. इट मीन्स दिस इज देयर इन द इंटरसेक्शन ऑफ टू. इट मीन्स बी ए बिलोंग्स टू आर वन इंटरसेक्शन आर टू फॉर ऑल ए बी बिलोंगिंग टू. इट मीन्स दैट आर वन इंटरसेक्शन आर टू इज सिमेट्रिक, ठीक है. नाउ वॉट आर वी लेफ्ट विद, सो नाउ वी हैव टू शो दैट दिस रिलेशन इज ट्रांजिटिव ऑल्सो, ठीक है ना. अब ट्रांजिटिव के लिए क्या शो करना पड़ेगा, सेम दो दो ऑर्डर पेयर्स लोगे और उनका कंक्लूजन जो है वो आर वन इंटरसेक्शन आर टू में आना चाहिए. सो फॉर ट्रांजिटिव व्हाट वी नीड टू शो इज लेट ए बी बिलोंग्स टू आर वन इंटरसेक्शन आर टू, बी सी बिलोंग्स टू आर वन इंटरसेक्शन आर टू, इट शुड एम्प्लाय दैट ए सी बिलोंग्स टू R1 intersection R2, rest you know for all AB and BC belonging to R1 intersection R2. Now this is actually given to us and this is to be proved. Le lijiye, AB belongs to R1 intersection R2, theek hai, and BC belongs to R1 intersection R2 implies AB jo hai wo R1 mein hoga, theek hai. और ए बी जो है वो आर टू में भी होगा, एंड है ना. और यहाँ पे बी सी जो है वो आर वन में भी होगा एंड बी सी विल बी देयर इन आर टू ऑल्सो. इंटरसेक्शन की डेफिनेशन लगा ली. अब आर वन में एक ए बी आ रहा है और आर वन में क्या आ रहा है, बी सी आ रहा है. आर वन इक्विवेलेंस था, इसका मतलब ए बी बिलोंग्स टू आर वन एंड बी सी बिलोंग्स टू आर वन इम्प्लाइज ए सी बिलोंग्स टू आर वन. क्यों, क्योंकि आर वन क्या था, इक्विवेलेंस. एंड सिमिलरली ए बी बिलोंग्स टू आर टू, बी सी बिलोंग्स टू आर टू इम्प्लाइज ए सी बिलोंग्स टू आर टू. इसका मतलब क्या हो गया, ए सी बिलोंग्स टू आर वन इंटरसेक्शन आर टू. ट्रांसिटिव हेंस प्रूव्ड. खत्म हो गया वाला क्वेश्चन, ठीक है. तो थोड़ा सा बेसिक, अगर आप डेफिनेशन ऑफ इंटरसेक्शन को प्रॉपरली एग्जीक्यूट करते हो और आपको डेफिनेशंस आती हैं इक्विवेलेंट सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव की, सो दिस इज क्वाइट एन इंटरेस्टिंग क्वेश्चन टू प्रूव. और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, बट डायरेक्ट क्वेश्चन है. अब अल्टीमेट बात करते हैं,
इस टॉपिक के आखिर में विल क्लोज इट ऑन अ हैप्पी नोट. व्हाट कैन बी सेड अबाउट द यूनियन. ठीक है बॉस, इंटरेस्टिंग बात है कि यूनियन ऑफ टू इक्विवेलेंस रिलेशंस इज नॉट नेसेसरली इक्विवेलेंस. ठीक है, और इसमें बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, दो चीजें बता दूंगा अभी आपको. ठीक है, बाकी आप खुद एक्सप्लोर करते रहोगे. यूनियन ऑफ रिफ्लेक्सिव इज रिफ्लेक्सिव. क्यों? क्यों रिफ्लेक्सिव तभी होगा जब सारे एलिमेंट अपने साथ जुड़ेंगे, और जब दो सेट का आप यूनियन भी ले लोगे तो सारे उसमें जुड़े हुए होंगे आपस में. यूनियन ऑफ सिमेट्रिक रिलेशंस इज ऑल्सो सिमेट्रिक. क्योंकि सब में रिवर्स होगा ही होगा. ठीक है, आर विल बी इक्वल टू आर इनवर्स. ये आ गया, बट अब आप समझ ही हो गया. यूनियन ऑफ ट्रांजिटिव इज नॉट ट्रांजिटिव. सो माय डियर फ्रेंड्स, व्हाट यू एक्चुअली नीड टू डू इज व्हेनेवर यू हैव टू टॉक अबाउट द यूनियन ऑफ टू इक्विवेलेंस रिलेशंस. आज तक ये क्वेश्चन कभी एग्जाम्स में नहीं आया है, बट इफ इट हैपन्स टू बी देयर, ठीक है, सो आपको सिर्फ उसकी ट्रांजिटिविटी की बात करनी है, आपको उसकी रिफ्लेक्सिविटी और सिमेट्री की बात नहीं करनी है. और जब आपको पता है कि ये नहीं होता है, इट मीन्स यू हैव टू कोट एन एग्जाम्पल. और वन एग्जाम्पल आई एम गोइंग टू मैंशन फॉर यू, रेस्ट ऑफ द एग्जाम्पल्स यू विल बी डूइंग योर सेल्फ. For example, if you take a set A with entries 1, 2 and 3, and on this you take two relations 1, 1, 2, 2, 3, 3, तो आना ही आना है, क्योंकि it has to be what? Reflexive. ठीक है बॉस, और उसके बाद मैं कोई भी एलिमेंट लिखूंगा तो उसका रिवर्स भी आना ही आना है, it has to be symmetric. ठीक है, so this is one equivalence relation, आप चेक कर सकते हो. दूसरा भी अगर मैं इस सेट पे लूंगा तो 1-1 भी आएगा, 2-2 भी आएगा, ठीक है, 3-3 भी आएगा. और उसके बाद व्हाट एल्स कैन आई टेक इज 2-3 एंड 3-2. ठीक है बॉस, दिस इज अनदर इक्विवेलेंस रिलेशन ऑन द सेट ए. नाउ इफ आई कंसीडर द रिजल्टेंट रिलेशन आर एज R1 यूनियन R2, सो दिस विल बी 1-1 एक ही बार आएगा, 2-2 एक ही बार आएगा, 3-3 भी एक ही बार आएगा, फिर आएगा 1-2, 2-1. ठीक है बॉस, और फिर आएगा हमारे पास 2-3 और 3-2. ओके, सो वी विल हैव हाउ मेनी? 7 एलिमेंट्स इन दिस यूनियन. अब अगर आप इसकी बात करोगे, यहाँ पे कुछ कुछ इंटरेस्टिंग सी चीजें दिख रही होंगी आपको. यू कैन सी देयर इज 1-2 इन दिस रिलेशन, राइट, देयर इज 2-3 इन दिस रिलेशन, but 1-3 is not there in this relation, and so this is not transitive. बाकी आपको मैंने पहले ही बता दिया था, you can check it out, this is reflexive, this is symmetric, ठीक है ना, this is not transitive. So that's all from this topic, relations. Wish you all the luck for your preparation, study hard, study good, God bless you.